Good evening and welcome to the News Hour Agenda. We're bringing you this special edition from the banks of the Sarayu in Ayodhya. And Ayodhya is all set for a grand Diwali-type celebration on the 22nd. There are devotees streaming in from different parts of Uttar Pradesh and different parts of the country, all set for the preparations of the Pran Pratishtha. And this is a very, very significant moment. The idol of Ram Lala was taken around Ayodhya for a Brahman through last evening. In fact, today it has reached the Ram Temple, and the process of placing the idol in the Sanctum Sanctorum is currently underway. A big moment indeed, because amidst all the rituals, amidst all the ceremonies, Ram Lala has finally reached the Ram Temple. However, the politics only continues to play out. Congress leader Udit Raj has once again raised the specter of fear-mongering. He has said that it would be a dark day for Dalits and for Adivasis post the 22nd of January. Alliance partner of the Congress, DMK, and minister in the Tamil Nadu cabinet, Udayanidhi Stalin too, has once again sparked off a controversy. He has said that as far as the temple construction is concerned, he's objecting to the fact that it has been built on the ruins of Babri Masjid. Take a listen to these comments. Bhagwan Ram Krishna, ye to hajaro varsh the, se the. Kya durgati thi hum logon ki? और हम लोगों का कलयुग शुरू होगा 22 के बाद, 22 जनवरी के बाद दलितों पिछड़ों और आदिवासियों का कलयुग शुरू हो जाएगा। கலைஞர் வந்து இறங்க சொன்னார், எங்களுக்கு வந்து நாங்கள் எந்த மதத்திற்கும் எந்த ஒரு நம்பிக்கைக்கும் எதிரானவங்க கிடையாது. அங்கே கோயில் வர்றது வந்து எங்களுக்கு பிரச்சனை கிடையாது. ஆனால் அங்கே இருக்கக்கூடிய அந்த மசூதியை இடிச்சிட்டு அங்கே கோயில் கட்டினது தான் எங்களுடைய நாங்கள் அதை வந்து எங்களுக்கு வந்து உடன்பாடு கிடையாது. நம்முடைய பொருளாளர் ஏற்கனவே சொல்லியிருக்கிறாங்க, ஆன்மீகத்தையும் அரசியலையும் ஒன்றாக்காதீங்கன்னு சொல்லியிருக்காங்க. ராம் மந்திரிலேருந்து நம்ம யாருக்கும் படவர் வட்டு தும்பலாம், எல்லாருக்கும் ராம் மந்திரிலேருந்து யாருக்கும் ஏன் ஆகல மாடல கேடு ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅಂತ ಕೇಳ್ತಾರೆ. ರಾಮ ಮಂದಿರ ಮಾಡಿಲ್ಲ ನಾವು. ನನಗೆ ಕೇಳಿದ್ರು 75 ವರ್ಷ ಆಯ್ತಲ್ರಿ ಏನು ಮಾಡಿಲ್ಲ ಬಿಜೆಪಿದ ರಾಮ ಮಂದಿರ. ಇಲ್ಲಪ್ಪ, ನಾವು ಶಾಲೆಗಳು ಕಟ್ಟೀವಿ, ದವಾಖಾನೆ ಕಟ್ಟೀವಿ, ಮೆಡಿಕಲ್ ಕಾಲೇಜ್ ಮಾಡೀವಿ, ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಕಾಲೇಜ್ ಮಾಡೀವಿ, ಇರಿಗೇಷನ್ ಮಾಡೀವಿ, ಇನ್ಫ್ರಾಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಮಾಡೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ವಿ. ಇದು ಜನರಿಗೆ ಏನು ಬೇಕು ಅದು ಮಾಡೀವಿ. ಅದು ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಅದ, ಅದೇನು ಬೇಡ ಅಂತ ನಾವು ಯಾರು ಅದಕ್ಕೆ ವಿರೋಧ ಯಾರೇ ಮಾಡ್ಯಾರ, ಯಾರೂ ವಿರೋಧ ಮಾಡಿಲ್ಲ. ಯಾಕೆ ಮಾಡ್ಲಕ್ಕೈತಿ ರಾಮ ಮಂದಿರ ಅಂತ ಯಾರು ಮಾಡಿಲ್ಲ. The BJP and right-wing organizations have dubbed these comments by India leaders as Ram Virodhi, and that those are being done purely for vote bank politics. When you say all these things, when you criticize BJP on this Ram Janmabhoomi issue, then you are definitely violating the Supreme Court's judgment and you are insulting the Supreme Court. What is Udayanidhi Stalin's view before 3 months and now? That is the difference Ram has created in DMK. This is what Lord Ram has created. Now they are afraid. यानी मम्मी बेटी बेटा और जवाई की जो पार्टी और कंपनी उनकी ईस्ट इंडिया और उसके साथ में उनके जितने एलाइसेस जितने मित्र लोग हैं ठग बंधन के वो सबकी सोच यही रही है कि कैसे भी करके राम जी का मंदिर ना बन सके और राम भक्तों को आने से रोका जाए. वो तो अब भी कह रहे हैं कि हमने मंदिर जन्म स्थान पे नहीं बनाया. मैं मानता हूं कि कांग्रेस पार्टी ने हमेशा मंदिर का, मंदिरों का और हिंदुत्व का विरोध किया है, और इसलिए अभी भी जब हमारे निमंत्रण का अपमान उन्होंने विनम्रता से नहीं किया. While the opposition's boycott politics on the 22nd of January Pran Pratishtha continues, Samajwadi Party leader and uncle of Akhilesh Yadav, Shivpal Yadav, has once again stoked a controversy. Referring to the firing on car sevaks, he has said that it was necessary to open fire to save the constitution. Now, this has sparked off a massive controversy because just a few days earlier, Chief Minister of Uttar Pradesh, Yogi Adityanath, had said that now in Ayodhya, there would be no bullets fired. Instead, it would be Deepotsav and Ram Dhun instead that would be heard on the streets of Ayodhya. Ab Ayodhya mein curfew nahi lagega, Ram naam sankirtan honge. Ab Ayodhya mein koi goli nahi chalayega. Ab to Ayodhya mein harshollas ke Deepotsav ke karyakram ke Sri Ram Jyoti ke saath jagmagata hua नया अयोध्या हम सबको देखने को मिल रहा है. और
हाँ गोली नहीं, अब तो लड्डू के गोले मिलेंगे। देखिए संविधान की रक्षा की गई थी, कोर्ट के आदेश का पालन हुआ था। भारतीय जनता पार्टी से केवल झूठ बोलते हैं, तो वहाँ के प्रशासनिक की जिम्मेदारी थी इस कोर्ट के अनुसार यथा स्थिति बनाए रखनी थी, तो किसने उस पर तो संविधान के उल्लंघन किया, किसने कोर्ट के आदेश का उल्लंघन किया, उनके खिलाफ तो कार्रवाई होना चाहिए था। And for more on this, let's go right across to our guest. Joining us with us is Rakesh Tripathi, spokesperson of the BJP. With us also is Vishnu Shankar Jain, who's a lawyer. With us is Vinod Singh, leader of the Congress Party. Kablesh Singh Yadav is a political analyst joining us. But I want to go first and foremost to Major Ashish Chaturvedi, who's a leader of the Samajwadi Party. Ashish Chaturvedi ji, today your party's leader, Mr. Shivpal Yadav, has given a very controversial statement. Unka bayan ye aaya hai ki karsevakon par goli chalani zaruri thi samvidhan ko bachane ke liye. Aur wo aise time pe ye comment kar rahe hain jab Yogi ji keh rahe hain ki yahan pe karsevakon pe goli nahi chalti, ab Ayodhya mein Deepavali, Deepotsav aur Ram Dhun ka mahol hai. Kya kahenge, kya wajah thi ki is tarah ki vivadaspad bayan dene ki zarurat kya thi 4 din pehle? Main samajhta hu ye unka niji bayan hai, unki niji raaye hai. The Samajwadi Party does not agree with this statement. This is his individual view. And आपको तो जैसे पता ही होगा कि अखिलेश जी ने बधाई व्यक्त की है कि एक राम मंदिर अब जो है वो बनने जा रहा है, प्राण प्रतिष्ठा हो रही है. So he has expressed his best wishes to Champat Rai ji. और उन्होंने कहा भी है कि वो निकट भविष्य में अपने परिवार के साथ वहाँ आएंगे. तो आप देखिए कि अखिलेश जी बधाई दे रहे हैं कि प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, शुभकामनाएं दे रहे हैं भव्य आयोजन के लिए, और वहीं शिवपाल जी जो है वो एक ऐसी विवादास्पद बात कर रहे हैं जिसका कोई औचित्य नहीं है, किसी की आवश्यकता नहीं है. सो इट इज इंडिविजुअल स्टेटमेंट. कहीं ना कहीं देखिए बार बार बीजेपी तो उसको मुद्दा बनाती ही है, लेकिन बार बार इस तरह के बयान, जैसे मौर्य जी कुछ कहेंगे हिंदू धर्म सनातन धर्म को लेके, इस तरह शिवपाल जी इस बात कहते हैं, तो बार बार बीजेपी कहती है कि दिस प्रूव्स दैट समाजवादी पार्टी इज नॉट एक्टिंग इन द इंटरेस्ट ऑफ हिंदूज एंड इज ओनली फंक्शनिंग ऑन बेसिस ऑफ वोट बैंक पॉलिटिक्स. ये मौका बार बार बीजेपी को कैसे मिलता रहता है? देखिए मौका जो है वो कुछ इंडिविजुअल्स दे रहे हैं, जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य हो गया. जाहिर सी बात है, मैं शुरू से कह रहा हूँ, मेरा और हमारी पार्टी के अधिकांश लोगों का ये मानना है कि स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए. वी वॉन्ट दैट ही शुड बी ट्राइड बाई दी कोर्ट एंड दी जो हमारा जो लॉ है उसके तहत. लेकिन ये कार्रवाई करने का जो पावर है दैट रेस्ट विद दी बीजेपी, क्योंकि सरकार भारतीय जनता पार्टी की है, उनको कार्रवाई करनी चाहिए. मैंने कई बार सुना है कि उन्होंने FIR करी है कई नेताओं ने अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में, लेकिन क्या केवल FIR कर देना ही उस मुद्दे को ख़त्म करता है? जब तक आप उसको अंजाम तक नहीं ले जाएंगे, उसको रोकेंगे नहीं, वो जिम्मेदारी तो भारतीय जनता पार्टी. कैसे देखते हैं कि ये कह रहे हैं कि इंडिविजुअल ओपिनियंस है, कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन कार्रवाई होती दिखती है क्या आपको? देखिए माधव, ये वास्तविकता में बहुत हल्का तर्क है. बार बार ये कह देना कि ये निजी बयान है, अरे शिवपाल सिंह यादव कोई बूथ के अध्यक्ष नहीं है, गली मोहल्ले के नेता नहीं है. शिवपाल सिंह यादव सैफई कुनबे के महत्वपूर्ण सदस्य हैं, पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं. स्वामी प्रसाद मौर्य रामचरितमानस का अपमान करते हैं, रामचरितमानस के संदर्भ में, साधु संतों के संदर्भ में अपमानजनक बयान करते हैं और एलिवेट करके उनको राष्ट्रीय महासचिव बनाते हैं. समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव शिवपाल सिंह यादव इस तरह का बयान देते हैं, ये कहते हैं निजी बयान है. सच ये है कि आज जब कारसेवकों के जख्मों पर मरहम लगा करके ये एक भव्य दिव्य मंदिर बन रहा है, ये शानदार महोत्सव जैसा वातावरण बना है, तो फिर कैसे मजहबी तुष्टीकरण के उसी एजेंडे पर शिवपाल सिंह यादव ने उन जख्मों पर नमक रगड़ देने का काम किया है? और यह निजी बयान नहीं हो सकता है. मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि समाजवादी पार्टी की रणनीति के तहत यह दिया गया बयान है, और अगर रणनीति के तहत दिया गया बयान नहीं है तो अखिलेश यादव आज के आज शिवपाल सिंह यादव और स्वामी प्रसाद मौर्य पर कार्रवाई करें, वरना स्वीकार कर ले कि ये जो पीडीए वो बार बार कहते हैं ना, इस पीडीए का मतलब परिवार में डिंपल और अखिलेश, बाकी ना कोई शिवपाल, ना कोई रामगोपाल, ना कोई स्वामी प्रसाद मौर्य, ये स्वीकार कर ले. जवाब दीजिए, जवाब दीजिए. देखिए अभी मैंने कहा था कि ये अपेक्षा कर रहे हैं कि स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ हम कार्रवाई करें. सरकार आपकी है, कार्रवाई आपको करनी है, पुलिस आपके अधीन है, सत्ता आपकी है, आप उनको जेल भेजेंगे. हम तो केवल उनको पार्टी से निकाल सकते हैं, वो भी अखिलेश जी आप ही के रुख देख रहे हैं कि आपकी पुलिस, आपका प्रशासन उनके खिलाफ. और मैं तो देखिए समाजवादी पार्टी का होकर आपके मंच पे, आपके चैनल के माध्यम से खुले तौर पे कह रहा हूं, मैं समाजवादी पार्टी की मांग है आप उनके खिलाफ कार्रवाई करिए. किसने रोका है आपको? करिए कार्रवाई,
स्वागत करेंगे हम उसका। देखिए ये स्वामी प्रसाद मौर्य को और शिवपाल सिंह यादव को तो नहीं निकाल पा रहे, लेकिन मुझे डर है कि कहीं मेजर आशीष चतुर्वेदी समाजवादी पार्टी से बाहर न निकाल दिए जाएं। इस तरह के बयान देंगे तो हो सकता है ये निकाले जा सकते हैं, लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूं, ये हिम्मत जुटा करके कह रहे हैं, लेकिन इस भ्रम को, इस इल्यूजन को, इस रणनीति को देश की जनता, अयोध्या की जनता, ये कार सेवक, ये राम भक्त जानते हैं कि समाजवादी पार्टी ने मजहबी तुष्टिकरण में कैसे राम भक्तों की हत्या करने का पाप किया था। सर में गोलियां मारी गई थी, निहत्थे कार सेवक थे, किसी कार सेवक के हाथ में कोई हथियार नहीं था, और कार सेवक बाबरी के ढांचे से किलोमीटरों दूर थे। किलोमीटरों दूर कार्यकर्ताओं पर बिना किसी चेतावनी के अचानक गोलियां बरसाई गई, और ये गोलियां सुरक्षा बल के द्वारा ही नहीं थी, इन गोलियां बरसाने वालों में जिहादी गुंडा तत्व थे जिनको समाजवादी पार्टी का संरक्षण था, और समाजवादी पार्टी ने योजनाबद्ध तरीके से राम भक्तों की हत्या कराने का जो पाप किया था, आज फिर उसी पाप को बार बार ये दोहराने का काम कर रहे हैं, नमक मिर्च लगाने का काम कर रहे हैं, और ये केवल आकर के टीवी डिबेट में कह दें ये निजी बयान है, ये निजी बयान कहकर के पल्ला झाड़ नहीं सकते हैं। ये राम भक्त देख रहे हैं, ये अयोध्यावासी देख रहे हैं, ये पूरा देश देख रहा है कि मजहबी तुष्टिकरण में किस हद तक जाने को तैयार है, और अखिलेश यादव तो निमंत्रण मानने को भी तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं कि मुझे कोरियर से भेज दिया गया, मुझे पालकी और डोली नहीं भेजी गई, मेरे लिए लंदन वाली बग्घी नहीं भेजी गई, मुझे लंदन वाली बग्घी भेजो तब मैं अयोध्या में दर्शन करने आऊंगा। ये कितना दुर्भाग्यपूर्ण है कि यहाँ प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और उनको अपनी प्रतिष्ठा की चिंता है कि मेरी प्रतिष्ठा कितनी पहले रखी जाए तब मैं प्रभु राम का दर्शन करने जाऊंगा। सच ये है कि ये रामद्रोही है, इनको भक्ति भावना से कोई सरोकार नहीं है, और अभी नमाज के बाद इफ्तार पार्टी के लिए बुलाया गया होता तो कोई आमंत्रण की आवश्यकता भी ना होती, बिन बुलाए मेहमान की तरफ पहुंच स्टैंडर्ड्स हैं। कमलेश यादव ये डबल स्टैंडर्ड्स है, और अखिलेश यादव ही नहीं बाकी नेताओं के भी है, ये बार बार बीजेपी कहती आ रही है, और इंडिया अलायंस की जितने भी पार्टीज है उनके जो भी कॉन्ट्रोवर्शियल बयान आए इनका मानना है कि राम टेंपल को पॉलिटिसाइज किया जा रहा है, प्राण प्रतिष्ठा को पॉलिटिसाइज किया जा रहा है। जवाब दीजिए। सर पॉलिटिसाइज करने की बात नहीं है, राम की स्थापना हो रही है, प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, उत्सव मन रहा है, और देश के हर जनमानस को यह अच्छा लग रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी द्वारा, आरएसएस द्वारा और विश्व हिंदू परिषद के द्वारा जो ये आम जनमानस का महोत्सव था, धार्मिक महोत्सव था, उसको जनता के टैक्स के पैसे से ये राजनीतिक महोत्सव बना करके अपनी 2024 की जो है नैया पार लगाना चाहते हैं। दूसरी बात यह है, हमारे राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी जी ने भी कहा है कि यह जो है आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद का जो है ट्रस्ट बन करके रह गया है और उन्हीं के मंदिर बन गया है, और ये लोग घूम घूम के निमंत्रण बांट रहे हैं, इनको ठेका मिल गया है लोगों को चावल बांटने का और निमंत्रण बांटने का। तीसरी बात हम ये कहते हैं कि राम राज्य की स्थापना हो रही है, प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, पूरी दुनिया में भारत का गौरव बढ़ रहा है, बात जा रही है। मैं एक सवाल बीजेपी के प्रवक्ता से पूछना चाहता हूँ कि इस राम राज्य में मणिपुर है कि नहीं है, इस राम राज्य में गुजरात के बिल्किस बानू को न्याय मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इस राम राज्य में दे दिया है ना महिला पहलवान जो सुप्रीम दिल्ली में बैठ रही है उनको न्याय मिलेगा कि नहीं मिलेगा? सुप्रीम कोर्ट ने न्याय नहीं दिया बिल्किस बानू को? बिल्किस बानू को न्याय दिया है, वो सारे मुलजिम फरार है, गुजरात की पुलिस उनको ढूंढ नहीं पा रही है कि जेल के अंदर घुसते उनको। लेकिन आप अगर ऐसे सवाल पूछेंगे तो ऐसे लगेगा कि आप सुप्रीम कोर्ट पे सवाल पूछ रहे हैं, कोर्ट ने अपना ऑर्डर दे दिया है, अब आगे कार्यवाही होने दीजिए। लेकिन आपने कहा सारे मुलजिम फरार है जेल के अंदर नहीं जा पा रहे हैं, गुजरात की पुलिस उनको संरक्षण दे रही है। एक सेकंड करके चलिए, दिस इज अ बीजेपी आरएसएस स्पॉन्सर्ड इवेंट, बिकॉज ये कहा जा रहा है कि सरकारी पैसे से एक लोकसभा चुनाव के लिए कार्यक्रम किया जा रहा है पॉलिटिकल दृष्टि से, क्या जवाब देंगे आप कमलेश यादव? लीगल फैक्ट्स अपने आप चीख चीख के बोलते हैं, और मुझे लगता है श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बना है, और जितने लोग हैं, जितने करोड़ों सनातनी हैं, उन्होंने उसमें डोनेट किया है, और उस डोनेशन के माध्यम से पूरा इवेंट ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। तो ये कहना कि सरकारी पैसा खर्च हो रहा है ये एकदम गलत है। और दूसरी बहुत महत्वपूर्ण बात कहना चाहता हूं, जो हमारे यहाँ पे भाई हैं समाजवादी पार्टी के, ये सिर्फ शिवपाल सिंह का बयान नहीं था, मुलायम सिंह यादव ने भी ये बयान दिया था, और मैं कोट करता हूं 22 नवंबर 2017 को, If more people were required to be killed for the country's unity and integrity, the security forces would have done it. अगर और मारना पड़ता तो और मारते, ये मुलायम सिंह यादव ने कहा था, और ये भी कहा था कि कार सेवकों को गोली चलवाना जरूरी था एक वर्ग का भरोसा जीतने के लिए, और कोई FIR नहीं हुई थी, यहां से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक लड़ाई लड़ी गई थी। और हमने तो वो दौर भी देखा है माधव जी, जहां पे निहत्थे कार सेवकों के इसी सरयू में
बोरी में बांध के फेंक दिया गया था, पूरी सरयू खून से लाल हो गई थी और इलीगली जितनों को मारा गया उनको कंपनसेट तक नहीं किया गया, बोला गया सिर्फ 16 लोग मारे गए, आज तक उनको न्याय नहीं मिला है। और आज जब ये शुभ दिन आने वाला है तो हम सारे लोगों को उन कारसेवकों का बलिदान भी याद करना चाहिए जिन्होंने राम मंदिर के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है। साथ ही साथ मैं इनको वो दौर भी बताना चाहता हूं जब इनके चीफ मिनिस्टर ने कहा था कि यहां पे परिंदा पर भी नहीं मार पाएगा, मैं इनको वो दौर भी बताना चाहता हूं जब 9 नवंबर 1989 को यहां पे छतरी लगाई थी हिंदुओं ने, उसको कटवा के फिकवाने का काम इनकी सरकार ने किया था और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उस छतरी को वहीं पे बरामद कराया था, तो हमने वो दौर देखा है। और आज यहां पे जितने लोग बैठे हुए हैं हम वो पीढ़ी से आते हैं जिन्होंने अपने आराध्य अपने ईश्वर को चबूतरे में पूजा करते हुए देखा है, हमने अपने आराध्य अपने ईश्वर की पूजा टेंट में होते हुए देखी है, और आज हम सब लोग 20 पीढ़ियों बाद 500 साल के इंतजार के बाद 22 जनवरी को अपने ईश्वर अपने आराध्य की प्राण प्रतिष्ठा होते देख रहे हैं, कितनी शुभ घड़ी है हम लोगों के लिए। जी जवाब दीजिए, इट्स नॉट जस्ट अबाउट शिवपाल, ऑल्सो मुलायम सिंह यादव हैज मेड सिमिलर स्टेटमेंट्स कि और लोगों को भी मारते जरूरत होती, तो कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं। एंड मुलायम सिंह यादव इज द फाउंडर ऑफ समाजवादी पार्टी, सो हाउ कैन इट बी डिफरेंशिएटेड फ्रॉम समाजवादी पार्टी? मेजर आशीष, देखिए जैसे जैसे वक्त बदलता है वैसे वैसे दौर बदलता है, लोग बदलते हैं, उनकी सोच बदलती है। जिस समाजवादी पार्टी का आप जिक्र कर रहे हैं वो मुलायम सिंह की समाजवादी पार्टी थी, जिस आज के दौर में हम खड़े हैं वो अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी। अखिलेश यादव ने सबसे पहले आपको बधाई दी है इसके आयोजन के लिए, सफल आयोजन के लिए, ये उनकी सोच दर्शाती है। जो आपने जिक्र किया वो मुलायम सिंह की सोच थी, सही थी गलत थी अब वो चीजें खत्म हो चुकी हैं क्योंकि वो अब है ही नहीं। और जहां तक सवाल है, आपने कहा उन्होंने ऐसा कराया, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की 3 बार सरकार बनी है, केंद्र में भी बनी और प्रदेश में भी बनी, और आप जिनका जिक्र कर रहे हैं उनको जिन पे कार सेवकों पे गोली चलाने का आरोप है, इसी भारतीय जनता पार्टी ने उनको पद्मश्री दे दिया। जवाब दीजिए, पद्मश्री क्यों दिया? दूसरी बात कि उनके खिलाफ अभी तक एक भी एफआईआर कहीं किसी भी जगह नहीं। सवाल पूछ रहा हूं, आप ही का सवाल पूछ रहा हूं, पद्मश्री क्यों दिया गया मुलायम सिंह यादव को, यदि इतनी क्रूरता की है उन्होंने? देखिए, गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है, कर्म प्रधान विश्व रच राखा, जो जस कर ही तो तत्फल चाखा। मुलायम सिंह यादव ने जो किया उसका फल उनको मिला, इसी धरती पर मिला। अगर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के जीवन से प्रेरणा ली होती तो शायद अखिलेश यादव ने उनकी पार्टी उनसे छीनी ना होती, वरना राजा दशरथ के कहने पर 14 वर्ष का वनवास प्रभु राम किंतु परंतु के चले गए थे, लेकिन अखिलेश यादव ने उनकी पार्टी को औरंगजेब की तरह कब्जाने का काम किया जैसे शाहजहां से कब्जाया था। अब यह सवाल पूछ रहे कि पद्मश्री अवार्ड क्यों मिल गया? देखिए, किसी भी व्यक्ति के अंदर अलग अलग प्रकार की भूमिकाओं को देखा जाता है। हिंदी के प्रति उनका योगदान, समाज के निचले तबके उठाने के लिए उनका जो योगदान था, पद्मश्री एवरे की जो कमेटी है उसने उनके नाम की अनुशंसा की, लेकिन इसके बावजूद राम भक्तों की हत्या के पाप से और समाजवादी पार्टी उसके श्राप से कभी मुक्त नहीं हो सकती है। ये राम भक्तों के हत्यारे थे, हैं और रहेंगे। ये अवसर था इनके पास कि ये परिष्कार कर लेते, ये कह रहे हैं कि बदलता है समय, ये परिष्कार का अवसर था, लेकिन प्रभु राम के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम का तिरस्कार करके इन्होंने वो अवसर गंवा दिया है, ये परिष्कार के अवसर को गंवा बैठे। आप वोट बैंक्स को एक तरह से भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं, कह रही है बीजेपी, क्या कहेंगे आप विनोद सिंह, आप सहमत हैं उदित राज से? देखिए माधव जी, उदित राज का वो व्यक्तिगत बयान है, लेकिन राम से हमें मूल रूप से सीखने को क्या मिलता है? धर्मयुक्त आचरण, सत्य वचन। दुर्भाग्यपूर्ण है, चिंताजनक है, गजब की हिपोक्रेसी है। भारतीय जनता पार्टी का कोई अंतर संबंध इन फिलॉसफी से नहीं है। लगातार मणिपुर से लेके कर्नाटक से लेके जहां पर कोई भी जाए ज्वलन सवार जो एक जिम्मेदार सरकार के रूप में इनके पास आते हैं तो किस प्रकार से उसकी अनदेखी की जाती, उपेक्षा की जाती है, वो सारे सवाल जो भारत के भविष्य के लिए रामराज की परिकल्पना में राम नहीं प्राथमिक है, प्राथमिक वहां की जनता है, जनता के लिए कुछ नहीं करते हैं। मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी के साथी से, 2014-2019 में जो मुखर होकर इन्होंने जनवायदे किए थे, एक भी पर भी ठोस और संतोषजनक जवाब इनके पास नहीं है, तो ये राम का इनसे कोई अंतर संबंध नहीं है। और ये प्राण
प्रतिष्ठा का सवाल है, मैं इस पर आता हूं। अगर ये विधि सब हम सभी सनातन का अनुसरण करने वालों को, सनातनी लोगों को हमेशा ये चिंता शंका कौतूहल और जीवन भर रहेगी, आखिर क्या हड़बड़ी थी, क्या गड़बड़ी थी, क्या इनके मन में चोर था, थोड़ा और समय दे देते, प्राण प्रतिष्ठा पूरे अच्छे माहौल में, स्वस्थ माहौल में, पूर्ण माहौल में होती। और हमारी बात नहीं, शंकराचार्य जी ने कहा कितना शास्त्र सम्मत है, कितना विधि सम्मत है, कितना धर्म सम्मत है। अब इसमें किसी की हैसियत नहीं है, भारतीय जनता पार्टी का कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो शंकराचार्य के अकाट्य बातों का तार्किक जवाब दे सके। तो ये जनमानस की बात है, ये केवल ऊपर से सनातनी है, इनका इनका धर्म से कोई वास्ता नहीं है। और देर रुक जाते, जल्दी क्या थी, ये केवल चुनावी चुनावी स्कोर करने के लिए माधव जी ये इस मुहिम शास्त्रीय जवाब देना चाहता हूँ। तीन किताबें हैं पीवी कारणे साहब की जो भारत रत्न पुरस्कार से नवाजे गए हैं, गोपाल चंद्र शास्त्री और बीके मुखर्जी का हिंदू लॉ। इन तीनों में लिखा हुआ है कि प्राण प्रतिष्ठा हो सकती है, उसके लिए मंदिर कंप्लीट हो या ना कंप्लीट हो उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। और उदाहरण देना चाहता हूं सर, एक मिनट मेरी बात, मैंने आपके बीच में नहीं बोला, विचार किया जाता है कि नहीं, मुझे बात हो बेसिक मूल सिद्धांत है हमारे, पूरा कर दे फिर आप जवाब दीजिए। नामकरण से लेकर अंतिम समय तक आप आपका सवाल समझ गया हूं, जवाब दे रहे हैं, पहले जवाब देने दीजिए इनको। विनोद सिंह जी नेता फेंकू के नाम से जाने, विनोद सिंह जी कुछ भी बोलेंगे, कम से कम धर्म को इससे दूर, किताबों को कोट कर रहे हैं, कोट तो करने दीजिए कम से कम। आप जवाब दे सकते हैं विनोद सिंह, विनोद सिंह आप जवाब दे सकते हैं। अभी श्री रविशंकर प्रसाद से भी मेरी इस बारे में चर्चा हुई, उन्होंने बड़ा अच्छा उदाहरण दिया। उन्होंने कहा जब भगवान राम ने रामेश्वरम में शिवलिंग की स्थापना की थी तो क्या वहां पे पहले मंदिर था? बड़ी खूबसूरत बात कही उन्होंने, शिवलिंग की स्थापना की, उसकी प्राण प्रतिष्ठा की, मंदिर बाद में बना। तो ये जो तर्क दे रहे हैं कि मंदिर पहले बन जाना चाहिए उसके बाद प्राण प्रतिष्ठा होनी चाहिए, गलत तर्क है और इसका कोई शास्त्रिक महत्व से कोई सरोकार नहीं है। और मैंने इनको तीन किताबें कोट की हैं, सबके सामने बताएं, पीवी कारणे का इन्होंने धर्मशास्त्र पढ़ा है क्या जो 7 वॉल्यूम में लिखा गया है? बीके मुखर्जी का हिंदू लॉ पढ़ा है क्या? गोपाल चंद्र शास्त्री का हिंदू लॉ इन्होंने पढ़ा है क्या? इसके बारे में बता दे सर, जवाब दीजिए बता दे। जो सुप्रीम कोर्ट मान्य कर रहा है उसको आप नहीं मान रहे? देखिए, जो भगवान राम ने स्वयं जब वहाँ पे रामेश्वरम में शिवलिंग की स्थापना की थी तो क्या वहाँ पे मंदिर था? नहीं था वहाँ पे मंदिर, गलत, मंदिर बाद में आया। वो शिवलिंग ज्योतिर्लिंग है, वो अपने आप से हुआ है, रामचंद्र जी ने पार्थिव शिवलिंग की, हमारे धर्म में उसकी उसका एक पूरी व्यवस्था है, शिव पुराण में उसका व्याख्यान मिलता है, उन्होंने उसकी पूजा की। मिथ्या प्रचार मिथ्या भाषण मत करिए, नहीं नहीं बिल्कुल गलत, शिवलिंग वो स्वयंभू शिवलिंग है, सारे 12 ज्योतिर्लिंग स्वयंभू शिवलिंग, गलत बात कर रहे हैं, गलत बात कर रहे हैं। आप इसे शंकरा जी का कथन पढ़िए, आप स्वयंभू जानकार बनकर विक्रमित मत करिए, आप भारतीय जनता पार्टी का घोषित एजेंट की तरह व्यवहार मत। मैं कह रहा हूँ आपका कौन सा आचरण रामयुक्त आचरण है? भारतीय जनता पार्टी का क्या अंतर संबंध है राम से? राम की फिलॉसफी से, राम के दर्शन से, राम के त्याग से, राम के तपस्या से, राम से, राम के दर्शन से आपका क्या संबंध है? कोई संबंध नहीं है, कोई संबंध नहीं है। हमारे रग रग में बसते हैं, देश के लाडले लाडलियों को छोड़ता है, आप चुनावी छोड़ते हैं, हिंसा गाली गोली की बात करते हैं, जितने तीर्थंकरों में रखता है, आप क्या बात कर रहे हैं? ओके विनोद सिंह, विनोद सिंह, विनोद सिंह, शांत हो जाइए, शांत हो जाइए, अब शांत हो जाइए, अब शांत हो जाइए। सवाल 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 बीजेपी के लिए बार बार सवाल ये उठा है, आपको आपको एक एक करके ओके। कमलेश यादव, कमलेश यादव ने रामेश्वरम का जिक्र किया है, रामेश्वरम में आपद स्थिति थी, भगवान राम को माता सीता को बचाने के लिए युद्ध करने जाना था, वहां मंदिर बनवाने का समय नहीं था, यहां तो पूरा समय मिला था और ये 2 साल से मंदिर बनवा रहे हैं, रामनवमी पे राम जन्म का जन्मदिन आता है मंदिर बन जाता, ये शंकराचार्य तक को नकली घोषित कर रहे हैं। एक एक करके प्लीज, एक एक करके, लेट वन बाय वन प्लीज, नहीं नहीं नहीं, वी डोंट हैव दिस, कमलेश यादव कंप्लीट करिए, 10 सेकंड में कंप्लीट करिए, 10 सेकंड में कंप्लीट करिए, 1 सेकंड लेट हिम कंप्लीट। सर अभी बयान आया है चंपत राय जी का कि मंदिर के दर्शन का समय बढ़ाया जाएगा क्योंकि राम भक्त ज्यादा आ रहे हैं, टाइम आप बढ़ा दीजिए, दिन भर रामलला दर्शन देते रहे, जगे रहे और रात में उनके सर के ऊपर क्रेन और हथौड़ा चला करके मंदिर बनाएंगे आप, और उसके बाद उनको विश्राम करने बिना क्रेन का समय मंदिर बना चाह रहे हैं आप, बिना क्रेन के आप इमारत बना चाह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? बन जाता उसके बाद माधव जी, माधव जी, ये कितनी लॉजिकल बात है, आपकी बात के लॉजिक को समझिए, लेकिन आपने सवाल पूछा बीजेपी से जवाब सुनिए,
मुझे लगता है राकेश त्रिपाठी एक एक करके विनोद जी, विनोद जी, कमलेश जी, आप दोनों लोगों ने सवाल पूछे, आप जरा जवाब सुन लीजिए। देखिए मुझे लगता है आपका सवाल हो गया, आपने जवाब, आप जवाब सुन लीजिए। मैं ये अयोध्या की उपस्थित जनता और सामान्य जन के सामने सवाल रख रहा हूँ, क्या चराचर जगत में ईश्वर की सत्ता के अतिरिक्त कुछ और पूर्ण है? क्या ईश्वर के अलावा कुछ और पूर्ण हो सकता है? ईश्वर के अतिरिक्त कुछ पूर्ण नहीं है। और क्यों मैं कह रहा हूँ, तर्क पूर्ण समझ से सुनिए, अरे तर्क से समझिए, मैं तर्क से कह रहा हूँ, मैं आपको तर्क से बता रहा हूँ। देश में सोमनाथ मंदिर का पुनरुद्धार हुआ 1951 में, जब प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हुआ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी गए और पंडित नेहरू ने जाने से मना किया था, तब भी मंदिर पूर्ण नहीं था। मंदिर 1965 में जाकर के पूर्ण हुआ है, जब कल भगवान की उदाहरण है। और दूसरा उदाहरण, ये दूसरा उदाहरण, अरे इतिहास पढ़ा लिखा करिए भाई, इतिहास पढ़ा लिखिए, मैं दूसरा उदाहरण दे रहा हूँ। 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी, आप सुनेंगे नहीं तो जानेंगे नहीं, ये अभी भी अज्ञानता दूर करने का अवसर है। आज भी अज्ञानता दूर कर दीजिए, वरना कल फिर सुनिए, 26 जनवरी 1950, अरे आप जवाब तो सुनिए, वही सवाल आप नहीं करेंगे, ऐसे नहीं बोले, जवाब सुनिए, जवाब सुनिए, सवाल सवाल नहीं होता, आप सवाल पूछते हैं, जवाब सुनिए, आप वेग से सवाल का जवाब सुनिए पहले, संविधान लागू नहीं होना चाहिए, तो भारत का संविधान आज तक लागू ना हुआ होता, ये ऐसा ही चाहते। मंदिर का निर्माण अनवरत जारी रहेगा, विस्तार लगातार होता रहेगा, मंदिर हमेशा बनता रहता है। सिंपल क्वेश्चन विनोद सिंह, सोमनाथ मंदिर की जब स्थापना हुई थी, इन्होंने खुद बताया कि प्रेसिडेंट गए थे उस वक्त, मंदिर पूरा नहीं हुआ था, तो ये तो आर्गुमेंट ही नहीं रहा कि मंदिर इनकम्प्लीट है तो वहां पे प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती। जवाब दीजिए, कांग्रेस की सरकार नहीं थी उस वक्त, ये किस सवाल पर, क्या उसमें जो लोग गए थे महत्वपूर्ण पदों पर वो आसीन, वो कांग्रेस से संबद्ध थे कि नहीं, मैं पूछ रहा हूँ इनसे। पर प्राण प्रतिष्ठा तो वहां भी हुई थी ना, नहीं, और मंदिर पूरा तब गया था कि नहीं, सिंपल सवाल है। दूसरा मैं सवाल कर रहा हूँ, ये जो बार बार तर्क दिया जा रहा है, बार बार यही तर्क दिया जा रहा है, पुनरोद्धार हो रहा है, बाकी ने जो मंदिर का ढांचा गया था उसी का पुनरोद्धार हो रहा है। एक सेकंड, राकेश जी एक सेकंड, विनोद सिंह जवाब दीजिए, इन्होंने स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा आपसे, सोमनाथ का उदाहरण देते हुए विनोद सिंह जवाब दीजिए, आप जवाब दीजिए। आप, मैं ये कह रहा हूँ, मैं जवाब दे दू, मैं ये कह रहा हूँ, ये आज स्पष्ट कर दे सबके सामने, क्या शंकराचार्य जी को, आदरणीय शंकराचार्य जी को भारतीय जनता पार्टी ने शंकराचार्य का निमंत्रण देना सोमनाथ पे सवाल पूछा, उसमें जवाब दीजिए। दूसरा एक लाइन में शंकराचार्य के पीछे छोड़ दे, चारों शंकराचार्य के नाम बता दे रहा हूँ, मैं आपको चुनौती दे रहा हूँ, आप बड़ी बड़ी बात कर रहे थे, आज आपके आप में साहस है, अगर आप में साहस है तो अभी बोल दीजिए कि मंदिर निर्माण में भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी ने बनवाया, आप में साहस है तो बोलिए, बोलिए औपचारिक रूप से, सैद्धांतिक रूप से, क्या सवाल पूछा? भारतीय जनता पार्टी ने मंदिर बनवाया, जनता ने बनवाया, ये जनता जनार्दन ने बनवाया, जनता के पैसे से बना है, ये राम भक्तों के पैसे से बना है, बस किसी सरकार का नहीं हो गए, किसी पार्टी का नहीं हो गए, ये हर सवाल पर एक्सपोज हो गए, ये झूठे हैं, राम भक्तों का मंदिर, ये आडंबरी है, ये आडंबरी है, ये आडंबरी है। मैं एक सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, मैं एक सवाल, एक सेकंड रुके, कमलेश जी रुके, एक सेकंड, आपसे एक सिंपल सवाल है, इंडिया अलायंस में डीएमके है, डीएमके मंत्री है उदयनिधि स्टालिन, सनातन धर्म पे बार बार उनकी टिप्पणियां आती रहती हैं। आज उन्होंने कहा है कि उनको राम मंदिर से आपत्ति नहीं है, लेकिन इस बात से आपत्ति है कि वहां बाबरी मस्जिद था। बीजेपी कहती है ये सीधा सीधा सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का इंसल्ट है, कोर्ट के ऑर्डर भी अब नहीं मानेंगे इंडिया अलायंस पार्टी के जो सहयोगी दल है। मैं यहाँ कांग्रेस के प्रतिनिधित्व के रूप में हूँ, तो डीएमके एलआई नहीं है, कांग्रेस डीएमके एलआई है, तो एलआई का हम ठेका ले रखे हैं क्या? तो फिर क्यों उनके साथ अलायंस कर रखे हैं आप? अलायंस क्यों कर रहे? धार्मिक अलायंस है, राजनीतिक अलायंस है, धार्मिक राजनीतिक मुद्दा नहीं है, राजनीतिक अलायंस नहीं है। डीएमके से पूछिए जाकर के, डीएमके से जरूर पूछ रहे हैं, दक्षिण भारत अगर आप उनके साथ अलायंस में है तो पूछते जवाब आपके बनते हैं। दक्षिण भारत के कुछ जगहों पे रावण की पूजा होती है, जाकर के सबको जेल में डाल दीजिए।
जाके सबको जेल में डाल दिया। ये क्या तर्क है? प्लीज रिस्पॉन्ड। आज यहाँ पे जितने मेरे भाई खड़े हैं, इनकी बातों से लगता है कि इनको शास्त्रिक महत्व की बहुत चिंता है। कहा गया कि शंकराचार्य को, एक मिनट सर, एक मिनट, शंकराचार्य को क्यों नहीं बुलाया गया और मंदिर पूर्ण ये बात कही गई, तो मतलब समझ में आता है इनकी बातों से इनको शास्त्रों की बहुत चिंता है। मैं पूछना चाहता हूँ आज सबके सामने, जब काशी में शिवलिंग पे वजू हो रहा था तब कहाँ थे? रोका कि नहीं रोका? पूछना चाहता हूँ। जब आज कुतुब मीनार में हमारी मूर्ति उल्टी रखी हुई है, 27 जैन मंदिर और हिंदू मंदिर को तोड़ के उसके मलबे से बनाई गई है, क्या स्टैंड है कुतुब मीनार पे इनका बता दें। और कहना चाहता हूँ, इन्होंने अभी इनसे सवाल पूछा कि भारतीय जनता पार्टी ने मंदिर बनवाया क्या? इनके खुद के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने अपनी किताब द टर्बुलेंट ईयर्स पेज नंबर 128 में लिखा है कि राजीव गांधी ने राम मंदिर के ताले खुलवाए थे, जबकि गलत स्टेटमेंट था, वो कोर्ट के ऑर्डर से खुले थे। तो जब क्रेडिट लेना था तब खुद सामने आ गए थे और आज भारतीय जनता पार्टी से सवाल पूछ रहे हैं। और मैं कहना चाहता हूँ इस लीगल टीम का हिस्सा होने के नाते कि भारतीय जनता पार्टी का विश्व हिंदू परिषद का बहुत बड़ा योगदान रहा है राम मंदिर के आंदोलन में। आंदोलन उन्होंने खड़ा किया, झूठ का दावा करते हैं। एक मिनट में क्या बात करते हैं? अपरोक्ष रूप से राजनीतिक लाभ लेने के लिए तो ये भी दावा करते हैं, बड़े जोर शोर से बजवाते हैं, हम राम को लाए हैं। अब बताइए ये काम किया है, लाभ क्यों ना लिया जाए? इसके पहले किया है मंदिर के पहले पराशरण साहब को और पूरी लीगल टीम को जिसने खड़ा किया है, केवल वोटों के लिए राजनीति की इस्तेमाल कर सकते हैं और हम लोग को वोट देंगे मोदी जी और योगी को, धर्मयुक्त आचरण नहीं कर सकते। शांत हो जाइए, शांत हो जाइए। सिंपल सवाल इनका यह है कि इनके मैनिफेस्टो में क्यों है? हम सब राम के ही सवाल को इनके सामने रख रहे हैं। इनका सरकार में है, इनका कहना है कि इनके मैनिफेस्टो में राम टेम्पल और राम जन्मभूमि मूवमेंट का जिक्र आज से नहीं, पिछले 3 दशकों से ये इनका कहना है कि इनका विषय है। जवाब दीजिए। सरकार में अटल बिहारी वाजपेयी के समय में ये राम मंदिर और धारा 370 सब उठा करके झोले में डाल लिए थे। हमेशा से इनका जो मुद्दा रहा है, उस समय वो मुद्दा कहां झोले में डाल दिए थे उठा के एनडीए जब सरकार बनी थी। बीजेपी सरकारों में काम क्यों नहीं किया? इस सवाल का जवाब दे देता हूँ। अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार गठबंधन की सरकार थी, जिस सरकार का एक पाया ममता बनर्जी भी थी। अगर हम उस समय मंदिर बनाने का प्रस्ताव उस पर आगे बढ़ते तो सरकार भी गिर जाती और देश में महत्वपूर्ण तमाम मसलों का हल करना था। सुनिए, पूरी बात सुन लीजिए। जब देश की जनता ने 2014 में पूर्ण बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनाई तो भारतीय जनता पार्टी ने सपनों को साकार करने का काम किया है, इसलिए अनुच्छेद 370 भी हटाया और राम मंदिर भी बनवाया है। यह कह रहे हैं कि राम को लाए हैं, हाँ हम राम को लाए हैं। सुनिए, जवाब सुनिए। और केवल राम को ही नहीं, हर चतुर्दशी को, अनंत चतुर्दशी को हम भगवान गणपति को भी अपने घर में लेकर आते हैं और कहते हैं कि भगवान गणपति हमारे घर पधारे हैं। हर नवरात्रि में हम कलश स्थापना करके कहते हैं कि माँ दुर्गा हमारे घर आई है। ये भारत के भक्ति के भाव को समझिए। हम वृंदावन में जाकर के, मथुरा में जाकर के भगवान कृष्ण को लाल लगाते हैं, उनके पालने को राधे राधे कहकर के झुलाते हैं, हम भगवान को भोग लगाते हैं। ये बातें अधर्मियों को समझ में नहीं आएंगी, आसुरी प्रवृत्ति के लोगों को समझ में नहीं आएंगी कि भक्ति का भाव क्या होता है। This debate, people getting extremely emotional. There are all sorts of arguments coming in at this point of time. Certainly, it is a very, very emotive issue. But we'll have to wrap it up. I'd like to thank our guests for joining us: Rakesh Tripathi, Vishnu Shankar Jain, as well as Major Ashish Chaturvedi, Kamlesh Singh Yadav, and Vinod Singh for joining us this evening. With that, it's a wrap on this discussion. Thanks so much for joining us.